वेलकम टू द टेक्नो विचार। दोस्तों, टेक्नो विचार में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस लैपटॉप पे SSD इंस्टॉल करेंगे। ये लैपटॉप नया लैपटॉप नहीं है, ये मेरा पुराना लैपटॉप है और SSD इंस्टॉल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये लैपटॉप टाइम के साथ स्लो हो गया। ये सब मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ कि SSD और हार्ड डिस्क में क्या फ़र्क है। एंड आज मैं इसे लैपटॉप में इंस्टॉल करने जा रहा था, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ ये वीडियो मैं शेयर करूँ। हम लोग इसे साथ इंस्टॉल करेंगे। अगर आपका लैपटॉप भी स्लो है तो आप SSD पे अपडेट कर सकते हैं, लेकिन आप ये चीज़ का ध्यान रखें कि इसे किसी टेक्नीशियन से ही इंस्टॉल करवाएं। और एक चीज़ का बहुत ध्यान रखें कि अगर आपका लैपटॉप वारंटी में है तो इसे इंस्टॉल ना करें, अदरवाइज़ आपकी वारंटी वॉइड हो जाएगी। और ज़्यादा टाइम ना लेते हुए इसे हम लोग ओपन करते हैं। मैं इसे कई बार ओपन कर चुका हूँ, ये लैपटॉप पुराना है तो मुझे पता है कि ये कैसे ओपन होगा और इसका CD-ROM किस तरीके से बाहर निकाला जाएगा। इसके CD-ROM को, मेरे पर्टिकुलर लैपटॉप के मॉडल के CD-ROM को बाहर निकालने के लिए मुझे पूरा लैपटॉप खोलने की ज़रूरत नहीं है। बट आप जब भी अपने लैपटॉप को ओपन करें या खोलें या क्या टीयर ऑफ आजकल बोलते हैं वो करें, तो बैटरी पहले उसमें से बैटरी निकाल लें, क्योंकि इससे शॉर्ट होने का खतरा बहुत रहता है कि अगर आपने बैटरी नहीं निकाली तो आपका लैपटॉप कहीं शॉर्ट हो सकता है। कहीं आपका मतलब जो स्क्रू ड्राइवर है वो यहाँ कहीं लग गया, मेटल का होता है, 2 पॉइंट्स पे लग गया तो शॉर्ट हो जाएगा और फिर आपको पता नहीं आप कितना बड़ा नुकसान अपना कर बैठेंगे। तो आप ज़रूर सबसे पहले यही काम करें कि बैटरी निकाल दें। मुझे ज़्यादा कुछ नहीं करना है वैसे तो। ये एक स्क्रू है, इसे निकालना है। और एक और चीज़ का ध्यान रखें कि ये स्क्रू बहुत छोटे छोटे होते हैं, ये बहुत जल्दी मिसप्लेस होते हैं। ये ज़रूर ध्यान रखें कि ये स्क्रू गुम नहीं होने चाहिए और इस स्क्रू का आपको ध्यान रखना है कि ये स्क्रू कौन सा स्क्रू किस जगह पे लगना है, कोई स्क्रू आप मिस ना करें। और इन्हें संभाल के रखें ताकि ये इधर उधर ना हो जाए। तो मैं इसे यहाँ, मेरा एक ही स्क्रू है, मैं इसे यहीं पास में रख देता हूँ। अब ये स्क्रू मैंने यहाँ से निकाल दिया है, तो ये CD-ROM यहाँ से थोड़ा सा मुझे लेफ़्ट राइट से इसे बाहर पुल करना पड़ेगा और ये बाहर आ जाएगा। इसमें कोई वायर नहीं होती है CD-ROM में, ख़ास तौर पे लैपटॉप में जो CD-ROM होते हैं इनमें कोई वायर का प्लग नहीं होता है कि वायर आपको खोलनी पड़ेगी या कुछ। ये पेन ड्राइव की तरह ही प्लग एंड प्ले होते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि ये जो इसके सॉकेट्स कह लीजिए, प्लग कह लीजिए, ये अंदर जाके फिक्स हो जाते हैं और ये अपना वर्किंग यहाँ से इस तरीके से सप्लाई मिलती है और डेटा यहाँ से ट्रैवल करता है। अब जो मैंने CD पे ऑर्डर किया था वो मैं CD पे साथ साथ रख के साइड बाय साइड कंपैरिजन करता हूँ इसका। वैसे तो ये जो CD बे होते हैं या CD राइटर होते हैं, यूनिवर्सल शेप होती है इनकी, यूनिवर्सल साइज़ होता है। बट हम लोग इसे रख करके देख लेते हैं कि ये साइज़ सिमिलर है या नहीं है। ये मैंने इसके ऊपर रख दिया एंड आई होप कि ये साइज़ बिल्कुल सेम हो। आप देख सकते हैं ये साइज़ आइए इस SSD को ओपन करें। वैसे तो मैं ऑलरेडी अनबॉक्सिंग इसकी कर चुका हूँ, लेकिन वापस मैंने इसमें डाल दी है। तो आइए अब इसको इंस्टॉल करते हैं इसमें। इस तरह से ये देखिए, यहाँ इसके स्लॉट बने हुए हैं। यहाँ इन स्लॉट में हमें SSD को फिक्स करना है। इस पर लगाने का तरीका भी बताया हुआ है किस तरीके से आपको लगानी है। ये हम इसे आगे करके स्लाइड इसे कर देंगे। ये स्लाइड हो गई आगे, देखिए यहाँ फिक्स हो गई है। स्क्रूज़ जो हैं वो हमें टाइट करने होंगे। अब ये टाइट हो गए हैं, तो अब मैं इसे आगे स्लाइड कर देता हूँ। आई होप ये, ओह मैं शायद उल्टा लगा रहा हूँ इसे। आई होप अब ये स्लाइड हो जाएगा अंदर। जी हाँ दोस्तों, दुनिया उजड़ चुकी है।
इससे पहले शायद लास्ट सीन में आपने देखा होगा कि हम लोग इसमें CD बे में लगी हुई SSD इंसर्ट कर रहे थे, और जो कि इंसर्ट हुई लेकिन डिटेक्ट नहीं हुई। हुआ ये जो स्क्रूज़ हैं ये यहाँ बिल्कुल इसके बराबर में होने चाहिए, मतलब अंदर की तरफ होने चाहिए। तो ये जो पैसेज जो है जिससे ये अंदर जाती है, यहाँ प्लास्टिक के पार्ट्स को या CD बे को नुकसान हो सकता है। तो मैंने इसे फुल टाइट किया, मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ ये आपको दिखेगा कि ये थोड़ा सा यहाँ बाहर जा रहा है, ये भी देखिए ये वाला भी थोड़ा सा बाहर है। तो ये पैसेज में जाते वक्त, मतलब मैं आपको दिखाता हूँ कि स्क्रू ड्राइवर से इस तरह से यहाँ स्ट्राइक हो रहा है, ये स्ट्राइक हो रहा है, और इससे ज़्यादा ये टाइट हो नहीं रहा है। तो अब ये इसके अंदर जा नहीं रहा है। ऐसा कोई इशू नहीं है कि SSD इसमें इंस्टॉल नहीं होगी, बट आपको ये देखना है कि जो पीस आप मंगवाएं उसके ये स्क्रूज़ जो हैं ये अंदर तक, बिल्कुल अंदर तक सीध में अंदर जाने चाहिए, बाहर ज़रा भी उभरे हुए नहीं होने चाहिए, क्योंकि ये पैसेज में स्ट्राइक करेगा कहीं ना कहीं, तो जिसकी वजह से आपके मतलब लैपटॉप के पार्ट को नुकसान हो सकता है, बॉडी पार्ट को। तो ऐसा कोई इशू नहीं है, ये भी चल सकती है, बट मैं ज़बरदस्ती करना नहीं चाहता। और वैसे भी मैंने ये सिर्फ इंस्टॉलेशन के लिए आपको दिखाया था। मुझे वैसे भी SSD जो है वो हार्ड डिस्क के स्लॉट में लगानी थी, एंड हार्ड डिस्क को मुझे मतलब एज अ मेमोरी सोर्स यूज़ करना था, कि उसे मैंने इस CD बे के अंदर इंस्टॉल करना था। तो वैसे मैं आपको बता दूं कि मैं ये सब कुछ कर चुका हूँ ऑलरेडी। ये मतलब ये अटक गया था इसमें, इस वजह से मुझे ये लैपटॉप ओपन करना पड़ा। तो मैंने कहा आपको शुरू से पूरी कहानी बताता हूँ, एंड दोबारा से इंस्टॉलेशन हम करते हैं। वैसे कोई ऐसा इशू नहीं आएगा, मैं इसको भी अंदर आपको करके दिखा सकता हूँ। ये गया एंड ये यहाँ प्लग हो गया। तो ये SSD आप इस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये SSD यहाँ इंस्टॉल हो गई, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है बहुत बड़ा, बहुत मेजर। बट प्रॉब्लम ये हुई थी कि मैंने इसे अंदर इंस्टॉल कर दिया था, लेकिन जब बाहर निकालने की बारी आई तो आप यहाँ देख सकते हैं, वैसे मेरा लैपटॉप थोड़ा बेचारा क्षतिग्रस्त है, तो यहाँ से बिल्कुल भी मेरे को जगह नहीं मिली बाहर खींचने के लिए इसे। तो मैंने, जैसे कि आपको बताया कि मैंने सिर्फ ये डेमोन्स्ट्रेशन के लिए, ये वीडियो बनाने के लिए SSD को यहाँ लगाया था। अदरवाइज़ मुझे SSD जो है वो हार्ड डिस्क ड्राइव के पोर्ट पे लगानी है। तो अब इसे निकालना तो था ही, तो ये अटक गया अंदर, एंड मेरे पास कोई ऑप्शन था नहीं, मुझे पूरा लैपटॉप ओपन करना पड़ा। तो ये तो मैंने आपको लगा के दिखा दी SSD। इस तरीके से SSD इसमें इंस्टॉल हो जाएगी, हार्ड डिस्क ड्राइव आपके पीछे लगी है। आप इसे एक्सटेंडेड मेमोरी की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप सेकेंडरी हार्ड डिस्क लगाते हैं, एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगाते हैं मेमोरी को एक्सटेंड करने के लिए, वैसे आप इसे मेमोरी एक्सटेंड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसमें डेटा ट्रांसफ़र रेट आपको बहुत तेज़ मिलेगी, मतलब ऑलमोस्ट हार्ड डिस्क से डबल या उससे भी बेटर आपको मिल सकती है। सो मुझे इसमें विंडो इंस्टॉल करनी है ताकि मेरा बूट टाइम एंड जो सॉफ्टवेयर स्टार्ट जल्दी हो, इसलिए मुझे ये एज अ C ड्राइव यूज़ करनी है, इसलिए जगह पे मुझे हार्ड डिस्क ड्राइव लगानी है। तो इसमें क्या है कि आपको डेमो मिल जाएगा कि हार्ड डिस्क ड्राइव भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो ये 2-in-1 अपना वीडियो हो गया। तो ये मैंने लगा दी है इसके अंदर। अब मैं इसे निकालता हूँ क्योंकि मेरे को इसकी जगह हार्ड डिस्क ड्राइव लगानी है। तो मैं इसे यहीं से फ़िलहाल खींच लेता हूँ। अब हार्ड डिस्क को हम इस तरह से स्लाइड करेंगे, स्लाइड आउट हो गया क्योंकि ये पोर्ट है, और इसे SSD को हम लोग बाहर निकाल लेंगे। अब मैंने जो एक बोनांजा करा है, हालांकि मैं फंस गया था, बहुत टाइम लग गया मुझे, लेकिन मैंने CD रोम निकाला क्योंकि इसका जो ये मतलब फ्रंट है जो बाहर की तरफ दिखेगा हम लोगों को, वो काफ़ी अंदर चला गया और वो लैपटॉप देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। सो मैंने CD रोम, लैपटॉप का CD रोम खोला था। ये लैपटॉप का CD रोम है, और ट्रस्ट मी मुझे बहुत टाइम लगा, मैंने ये पूरा खोल दिया था। ये मैंने पूरा खोल दिया है, ये मुझे वापस बंद करना है। हालांकि सब कुछ बंद हो गया, सिर्फ स्क्रू इसके बंद करने हैं। लेकिन एक बात जो बहुत अच्छी हुई है, जो इसके ऊपर का ये जो पैनल है, ये मुझे उम्मीद है कि मेरी CD बे पे भी लग जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ वो किस तरीके से लग जाएगा, और अभी मैं आपको इंस्टॉल करके दिखाता हूँ पहले वो कि ये मैं CD रोम अभी फ़िलहाल मेरे किसी काम का नहीं है, तो इसमें 4 स्क्रू लगेंगे और इसे बंद करके मैं रख दूँगा बाद में। इसे मैं पीछे रख देता हूँ। सो ये मेरे लैपटॉप का ओरिजिनल, और अगर ये CD बे में लग गया तो
पता भी नहीं चलेगा कि वहाँ CD बे लगा हुआ है, मैंने एक्सटर्नल CD बे लगाया है। सो इसे हम लोग निकाल सकते हैं। मैंने इसे निकाला है और पहले भी मैंने आपको दिखाने के लिए फिक्स करा है, तो इसे दोबारा फटाफट से निकालते हैं। यहाँ पे जो बॉक्स बना हुआ है ना, इसके अंदर एक क्लिप है, इसे आप नीचे की तरफ प्रेस करेंगे और बाहर की तरफ, तो अब इसे थोड़ा सा आपको, फिर भी मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि कई बार क्या होता है कि ब्लंडर हो जाता है। अगर कॉन्फिडेंट फील करें तो ही आप खोलें, नहीं तो नुकसान भी हो जाता है। कई बार ऐसे बड़े बड़े ब्लंडर हमने भी करे। तो ये निकल गया है। और सबसे बढ़िया बात जो मुझे लगी वो देखने वाली ये है कि इन्होंने यूनिवर्सल बताया है एंड ये बिल्कुल सिमिलर। देखिए पोर्ट इनके दोनों के, मैं आपको जूम पास करके दिखाता हूँ। ये देखिए, आप देखेंगे तो आपको क्लिप्स दिख रहे होंगे शायद। ये 1 2 3 4 ये क्लिप एंड ये इसके 1 2 3 4 सिमिलर शेप, सिमिलर इस पे मतलब जो इसका डिस्टेंस है बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने है। तो इसलिए मुझे काफ़ी होप है कि ये लग जाएगा। तो मैं अब इसे लगाता हूँ। हालांकि मैं इसे लगा पहली बार रहा हूँ, पहले मैंने ये अंदाज़ा ले लिया था कि ये लग सकता है। तो अगर ये लग गया तो अपनी बल्ले बल्ले हो जाएगी। ये मैं इसे गलत ना लगा दूँ, गलत वैसे लगेगा भी नहीं, लगेगा तो सही लगेगा, नहीं तो नहीं लगेगा। जी हाँ साइवान कदरदान, ये अपना हो गया फिक्स। बस अब एक बार लग और जाए तो वो हम फाइनली एक ही बार ही चेक करेंगे जब हम इसमें हार्ड डिस्क लगाएंगे। तो अब फटाफट से इसमें हार्ड डिस्क लगाते हैं। तो हार्ड डिस्क लगाने के लिए पहले पीछे से हार्ड डिस्क निकालनी पड़ेगी। तो आइए अब ये भी देखने का मौका मिल ही जाएगा कि हार्ड डिस्क, वैसे मेरा लैपटॉप टूटा हुआ है बेचारा, क्षतिग्रस्त है। कभी भी लैपटॉप को लोकल बैग में ना डालें, हमेशा लैपटॉप बैग में ही यूज़ करें। जनहित में जारी चेतावनी। नहीं तो ऐसे लैपटॉप लंगड़ा हो जाता है। तो ये रही हार्ड डिस्क। वैसे तो यहाँ 2 स्क्रू होंगे, वो 2 स्क्रू आपको खोलने पड़ेंगे। मैं खोल चुका हूँ ऑलरेडी। अब सिर्फ मुझे क्या करना है कि एक प्लास्टिक फिल्म है, इसे पकड़ के इसे पीछे खींचना है और ये स्लाइड पीछे की तरफ स्लाइड होगा और फिर इसे दोबारा से ऊपर उठा करके आगे खींचना है और ऊपर निकाल लेना है। तो ये हार्ड डिस्क है मेरी। अब ये जो क्लिप है ना, ये जो लगा हुआ है, इसमें स्क्रू लगे हैं, ये इस हार्ड डिस्क का पार्ट नहीं है। इसे हम लोग निकालेंगे और SSD में लगेगा, तभी ये उसके अंदर उस पोर्ट पे सेट बैठेगा। तो फटाफट से इसको खोल लेते हैं। इसमें पहले लगा देते हैं SSD और फिर CD बे में लगाएंगे। और स्क्रू का ध्यान रखना भाई, जिस तरीके से मेरा रायता फैल गया, मुझे तो नहीं लगता मुझे स्क्रू याद रहेंगे। अब ज्ञान तो बहुत बांटा है लेकिन अपनी बारी में हमेशा घाटा है। तो SSD भी अपनी यूं ही स्लाइड होके आएगी। तो ये लगेगा भाई पीछे की तरफ। तो अभी SSD तैयार है बिल्कुल जाने के लिए। ये पार्ट नीचे की तरफ रहेगा। यहाँ से अब इसे अंदर दोबारा स्लाइड करेंगे पीछे और फिर खींच के आगे। अब ये SSD हमारी हो गई इसके अंदर फिट। अब हम फिर से वापस जाएंगे और फिर से लैपटॉप को खोलेंगे। अब हम हार्ड डिस्क लगाएंगे इसमें, सेम वैसे ही। इसमें ऐसे लगा के स्लाइड आगे करा, ये अपना फिक्स हो गई। तो इसमें हम लोग लैपटॉप की हार्ड डिस्क भी लगा सकते हैं। अब इसमें हार्ड डिस्क हो गई है इंस्टॉल हमारी एंड अपना ये कवर भी इसमें लग गया है। ऑल्दो इजेक्ट ये नहीं होगी क्योंकि ये CD वाला हिसाब किताब नहीं है, ये तो फिक्स रहेगा अंदर। तो बस ये बटन रह जाएगा, बट आई होप ये लाइट ब्लिंक करेगी। तो हम इसे इंस्टॉल करते हैं इसके अंदर। यहाँ से भी कर सकते हैं, बाहर से। अब तो खैर ये बाहर से ही करनी पड़ेगी। और ये यहाँ तक आके ये हो गई सेट। सो अब ये हो गया फिक्स। अब हमें लैपटॉप करना है बंद। इसे करेंगे फटाफट बंद। तो दोस्तों सारे स्क्रूज मैंने लगा दिए हैं। अब इसे बैटरी लगाते हैं। और ये जिस फिनिशिंग की मैं बात कर रहा था आपसे, देखिए ये जो
यूनिवर्सल होने की वजह से स्लॉट और क्लिप्स थे वो बिल्कुल मैच कर गए, और ये बिल्कुल देखिए जैसा पहले CD रोम था बिल्कुल वैसी ही फिनिश आई है। ये तो हो गया हार्डवेयर पार्ट। ये आपको बूट सेटअप में जाकर के कोई भी की प्रेस करना है, F12 दबाएंगे। सी अब इसके अंदर जो ये UEFI बूट में आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए अभी ये विंडो बूट जो ये दिखा रहा है, इस वाले बूट पे आपको एंटर करना है। और अगर इनकेस आपके ऑप्शन नहीं आते हैं तो बूट सीक्वेंस किस तरीके से करना है यूट्यूब पे बहुत वीडियो मिल जाएंगे आपको। अभी विंडो का साइन यहाँ आ जाएगा। सी ऑन हो गया है, हमें डिस्क मैनेजमेंट में जाना है। और ये जो अनएलोकेटेड दिखा रहा है 232 GB, ये हमारी SSD है। तो गाइस हमारी SSD इंस्टॉल हो गई है। तो अभी से हमें क्या करना है, इसे राइट क्लिक करना है एंड न्यू सिंपल वॉल्यूम, नेक्स्ट। एंड ये कितनी एलोकेट करनी है आपको, मैक्सिमम डिस्क स्पेस इन MBs, ये इतनी आप ले सकते हैं, मतलब इतनी ही आपको स्पेस मिलेगी इसमें। नेक्स्ट करेंगे। ई ड्राइव बनानी है हमने, ठीक है। असाइन फॉलोइंग ड्राइव लेटर, हम लोग इसमें ड्राइव लेटर चेंज कर सकते हैं कौन सी ड्राइव आपको बनानी है, तो मुझे ई ड्राइव ही बनानी है। नेक्स्ट करूँगा। क्या वॉल्यूम का नाम देना है, सो वॉल्यूम का नाम मैं देना चाहता हूँ EVO 860 SSD। फिनिश फॉर्मेटिंग, एंड ये हमारी ये ड्राइव बन गई, डिटेक्ट हो गया, ये आ गया नोटिफिकेशन। और अब हम लोग माई कंप्यूटर ओपन करेंगे। सो इसमें आप देख सकते हैं ये आपका SSD हमारी आ गई है। अभी फ़िलहाल इसमें कुछ नहीं है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं इसमें विंडो इंस्टॉल करना चाहता हूँ कि विंडोज़ मेरी इसमें रहें, जिससे कि वो मेरा सिस्टम फास्ट हो जाए थोड़ा, कंपैरेटिवली मेरी एप्लीकेशन थोड़ी सी जल्दी ओपन हो। तो अब इस लैपटॉप में SSD इंस्टॉल हो गई है, मैंने उसमें विंडो इंस्टॉल कर ली है। तो अब देखते हैं कि इसकी बूट स्पीड में क्या फ़र्क आया है। मैंने क्लिक कर दिया है। और जी हाँ, ये बूट हो गया है एंड इट्स रेडी टू यूज़। हम कुछ भी ओपन कर सकते हैं, इसकी स्पीड में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया। ऐसा नहीं है कि आप कुछ ओपन करेंगे ओपन नहीं होगा, देर लेगा। जैसे आप इसे ओपन करना चाहेंगे ओपन होता जाएगा। तो अब मैं कुछ हैवी सॉफ्टवेयर इस पर स्टार्ट करता हूँ, देखते हैं वो कैसा रिस्पॉन्स करते हैं। एडोब फोटोशॉप, जिसका हमारा बहुत काम रहता है, एडोब फोटोशॉप मैं इसमें ओपन कर रहा हूँ। CS6। जो लोग एडोब फोटोशॉप यूज़ करते होंगे उन लोगों को आइडिया होगा कि कितना देर लेता है ये बूट होने में नॉर्मली। और ये देखिए हमारे बात ख़त्म करने से पहले स्टार्ट भी हो गया। हम किसी भी ऑप्शन में जा सकते हैं, किसी भी तरीके से इसे यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई लैग है। फ़ोटो इंपोर्ट करके ओपन कर दें और इसे वी आर रेडी टू गो। अब कोई और सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं। प्रीमियर प्रो खोलते हैं। तो अभी प्रीमियर प्रो पर मैंने क्लिक किया है, देखते हैं कितनी देर लेता है ये खुलने में। और विद इन फ्यू सेकंड्स ये ओपन हो जाएगा और काम करने के लिए बिल्कुल रेडी। इंटरफेस खुल गया है। तो स्पीड आप देख सकते हैं कि स्पीड में कितना फ़र्क आ गया है। ये थी सैमसंग EVO 860 की इंस्टॉलेशन। अनबॉक्सिंग हमने करी, इंस्टॉलेशन हमने करी, CD बे में लगा के कैसे इंस्टॉल करते हैं वो हमने देखा। एंड लैपटॉप में किस तरीके से हार्ड डिस्क की जगह पे लग सकती है, हार्ड डिस्क CD बे में लग सकती है, ये सारा हमने ट्रबल शूट करा। बाकी बहुत टाइम लगा है और फाइनली हमने ये कर लिया। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ ग्रेट डे, बाय बाय।